Now next example, enter marks of 5 subject and display different informations. Informations are average marks of the students, minimum marks, maximum marks, failed subjects and distinct of or total number of failed subjects and total number of distinct subjects. Enter marks of 5 subject, display average marks, minimum marks, maximum marks, number of failed subject and number of distinction subject of the students. Like this. So, इसमें total outputs कितने generate कराना है? 5 outputs. Inputs क्या है? सभी outputs के respect में number of total marks of 5 subjects. 5 subjects के marks store करने के लिए required variables कितने होंगे इस केस में? 5 variables. Void main declaring required variables. Integer marks something m1. Generally operation float ke form mein perform karayenge in the form of decimal number. Therefore we are taking data type as float, variables are m1 comma m2 comma m3 m4 and m5. Iske alawa remaining variables required with respect to storing average marks. Next variables are for storing results, something average value, then minimum, maximum and count kya karana, number of failed subjects and number of distinctions. Then means last two case mein simply count karana, isliye count operation is to karana in the form of integer variables, integer fc, failed count initial value is 0 comma distinction count dc, distinction count equals to 0. Then reading inputs, inputs mein read kya karana hai, number of marks, printf enter marks of 5 subjects, enter marks of 5 subjects. Next one, scanf marks का data type define किया जा float, इसलिए use करेंगे percent f 5 times, because total values कितने read कराना, 5 value, percent f. Next one, m percent of m1 comma m percent of m2 comma m percent of m3 m percent of m4 and m5. In 5 subjects ke marks read karane ke just baad next step follow karenge is case mein. Sorry, next then calculation perform karana possible. Sabse pehle perform karane number of average marks. First one, calculating average marks. Average calculate करने के बाद आसान कराएंगे separate variables called as average. Average के regarding में number sum of all marks divided by 5. M1 plus M2 plus M3 plus M4 plus M5 divided by 5. नेक्स्ट वन, इसके जस्ट बाद देन परफॉर्म क्या कराएं, एवरेज कैलकुलेट हो चुका, मींस फर्स्ट प्रॉब्लम इज सॉल्वड. देन अब सॉल्व क्या करें, सेकंड केस, फाइंड आउट मिनिमम मार्क्स. मिनिमम मींस इट इज सिंपली मिनिमम मार्क्स फाइंड करने का लॉजिक सिमिलर होगा, सिमिलर टू फाइंड आउट मिनिमम नंबर और स्मॉलेस्ट नंबर ऑफ 5 वैल्यूज. मींस अगर आपके पास 5 नंबर्स हैं, आउट ऑफ 5 नंबर फाइंड आउट क्या करना है, स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर. इस केस में नंबर्स क्या हैं, m1 m2 m3 लाइक दैट. इनिशियली मिनिमम के लिए सेपरेटली कंडीशन से अप्लाई करें. फर्स्ट वन, इनिशियली मैं बाय डिफॉल्ट कंसीडर कर रहा हूं मिनिमम इज m1. मिनिमम और मैक्सिमम दोनों ही केसेस में आसान क्या हो जाएगा, मिनिमम और मैक्सिमम इक्वल्स टू m1. मींस फर्स्ट सब्जेक्ट का फर्स्ट मार्क्स को मैं कंसीडर कर रहा हूं एज अ मिनिमम एज वेल एज मैक्सिमम. एंड इफ कंडीशन, if value of minimum is greater than m2, means m1 already sun kar chuka, then isko compare kaise kare m2 se, means min means m1, agar m1 ka value m2 se bada hai, in dono mein se minimum kaun hoga, m2, isliye next time min mein assign karayenge new value as min equals to
m2. Then similarly इस टाइप से conditions कितने apply होंगे? 4 conditions. Next one, if minimum, suppose that अगर min variable का value m3 से बड़ा है, then इनमें से minimum कौन होगा? m3. Min में क्या store है? Minimum of m1 और m2, means या तो m1 का value store होगा इसमें या फिर m2 का, means दोनों में से जो भी minimum है. Then again m1 और m2 दोनों indirectly compare होंगे with m3. अगर m3 का value मिन से छोटा है, मींस मिन का वैल्यू अगर m3 से बड़ा है तो मिनिमम कौन हुआ? m3. इसलिए नेक्स्ट टाइम वेरिएबल मिन के केस में असाइन कराएंगे वैल्यू एज m3, लाइक दैट. नेक्स्ट टाइम अगेन कंडीशन से अप्लाई करेंगे नेक्स्ट कंडीशन इन सिमिलर वे. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट हम मिन का वैल्यू कंपेयर करना है विद वेरिएबल m4 से. इफ वैल्यू ऑफ मिन इज ग्रेटर देन वैल्यू ऑफ m4, देन इस केस में मिनिमम कौन होगा? m4. इसलिए मिन में असाइन कराएंगे न्यू वैल्यू एज m4. सिमिलरली इफ वैल्यू ऑफ मिन इज ग्रेटर देन m5, अगर min का वैल्यू m5 से बड़ा है देन मिनिमम कौन होगा? m5. इसलिए min में न्यू वैल्यू असाइन करा लेंगे जब min इक्वल्स टू m5. सिमिलरली कैलकुलेट करेंगे मैक्सिमम, मैक्सिमम के रिस्पेक्ट में अगेन बाय डिफॉल्ट अभी मैक्सिमम कंसीडर किया m1 को, मैक्सिमम में करंटली क्या असाइन है? m1. देन इसलिए अगेन मैक्सिमम को कंपेयर करेंगे विद m2, m3 और m4 सिमिलर टू वेरिएबल min. नेक्स्ट कंडीशन एफ वैल्यू ऑफ मैक्स, अगर मैक्स वेरिएबल का वैल्यू m2 से छोटा है देन दोनों में से मैक्सिमम है लार्जेस्ट कौन हुआ? m2. इसलिए मैक्स में न्यू वैल्यू असाइन कराएंगे एज मैक्स इक्वल्स टू m2. बट सपोज दैट अगर ये कंडीशन फॉल्स है, फॉल्स है देन मैक्स का वैल्यू कंपेयर करेंगे विद मैक्स लेस देन m3. मैक्स में ऑलरेडी क्या स्टोर है? लार्जेस्ट अमंग m1 एंड m2, m1 और m2 में जो भी लार्जेस्ट है वो करेंटली असाइन होगा मैक्स के अंदर. देन इस केस में मैक्स कंपेयर किस हो रहा है? m3 से. अगर एक कंडीशन ट्रू देन बड़ा कौन होगा? m3. अगर m3 बड़ा देन न्यू मैक्सिमम कौन होगा? मैन न्यू वैल्यू ऑफ मैक्स इज m3. सिमिलरली नेक्स्ट कंडीशन विद रिस्पेक्ट टू m4, इफ वैल्यू ऑफ मैक्स लेस देन m4, देन इस केस में मैक्सिमम में क्या असाइन कराएंगे? वैल्यू ऑफ m4, max equals to m4. Similarly, next condition, if value of max is less than m5, then इस केस में maximum variable में असाइन करा लेंगे value of m5. Means इस line तक आने से पहले आपके पास available क्या होगा? Three possible values: average marks, minimum marks और maximum marks. नेक्स्ट वन काउंट क्या करना है? नंबर ऑफ फेल्ड सब्जेक्ट और नंबर ऑफ डिस्टिंक्शंस, नंबर ऑफ फेल्ड और नंबर ऑफ डिस्टिंक्शंस. तो फेल के रिस्पेक्ट में क्राइटेरिया कंसीडर करें, अगर किसी भी सब्जेक्ट के मार्क्स का वैल्यू इफ मार्क्स लेस देन 40, और मार्क्स के वैल्यू 40 से लेस देन है देन इस पर्सन को मैं इस सब्जेक्ट में कंसीडर करेंगे जब फेल. सिमिलरली इफ मार्क्स ग्रेटर देन 75, मार्क्स का वैल्यू 75 से बड़ा है, 75 के इक्वलेंट है, देन इस केस में कंसीडर करेंगे जो डिस्टिंक्शंस. तो इस केस में काउंट कराना होगा नंबर ऑफ फेल्ड सब्जेक्ट और नंबर ऑफ डिस्टिंक्शंस. जितने सब्जेक्ट्स में कंडीशन सेटिस्फाई हुआ है कंडीशन सभी सब्जेक्ट्स के रिस्पेक्ट में इंडिविजुअली अप्लाई करेंगे. जिस सब्जेक्ट में कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है उसके इसमें परफॉर्म कराएंगे काउंटिंग इन, सॉरी इंक्रीमेंट इन एफ सी, मीन्स फेल्ड काउंट, लाइक दैट. ये सबसे नेक्स्ट वन मैं काउंट कर रहा हूँ नंबर ऑफ फेल्ड सब्जेक्ट. नंबर ऑफ फेल्ड सब्जेक्ट काउंट करने के लिए कंडीशन अप्लाई करेंगे इफ वैल्यू ऑफ m1 इज लेस देन 40, अगर m1 का वैल्यू 40 से छोटा है देन इस केस में परफॉर्म कराएंगे एफ सी प्लस प्लस. सिमिलरली वन मोर कंडीशन, अगेन इफ मार्क्स ऑफ सीकिंग सब्जेक्ट मीन्स m2, अगर m2 का वैल्यू भी 40 से छोटा है देन अगेन परफॉर्म कराएं एफ सी प्लस प्लस.
सपोज जड़े एम वन और एम टू में, एम वन में मार्क्स हैं 30 और एम टू के किस मार्क्स हैं 35, फर्स्ट कंडीशन भी ट्रू है, सेकंड भी ट्रू है, इनिशियल वैल्यू क्या है एफ सी का 0, नहीं इंक्रीमेंट 2 टाइम हुआ इसलिए एफ सी का वैल्यू क्या हो जाए 2, इसलिए फेल्ड सब्जेक्ट कितने डिस्प्ले हो जाएंगे 2। लेकिन इस टाइप से सर्च कितने सब्जेक्ट्स के लिए कंडीशन अप्लाई करना 5 सब्जेक्ट। नेक्स्ट वन एम थ्री लेस देन 40, अगर एम थ्री मीन्स सब्जेक्ट थ्री का वैल्यू 40 से छोटा देन इस केस में अगेन परफॉर्म कराएंगे एफ सी प्लस प्लस। नेक्स्ट इफ कंडीशन, इफ मार्क्स, इफ एम फोर लेस देन इफ वैल्यू ऑफ एम फोर लेस देन 40, और एम फोर का वैल्यू 40 से छोटा देन अगेन परफॉर्म कराएंगे एफ सी प्लस प्लस मीन्स फेल काउंटर प्लस प्लस लाइक दैट। नेक्स्ट वन अगेन, नेक्स्ट टाइम काउंट किसके रिस्पेक्ट में कराएं विद रिस्पेक्ट टू सब्जेक्ट एम फाइव, एम फाइव के केस में मार्क्स का वैल्यू 40 से छोटा देन अगेन परफॉर्म कराने एफ सी प्लस प्लस। सेम है डिस्टिंक्शंस के रिस्पेक्ट में चेक कितनी बार करेंगे 5 टाइम विद रिस्पेक्ट टू ईच सब्जेक्ट और ईच मार्क्स। नेक्स्ट वन, इफ वैल्यू ऑफ एम वन इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 75 देन परफॉर्म कराएंगे इस केस में डिस्टिंक्शन काउंटर प्लस प्लस डी सी प्लस प्लस, डी सी का इनिशियल वैल्यू क्या है 0। नेक्स्ट कंडीशन, इफ एम वन, नेक्स्ट टाइम काउंट करेंगे एम टू के लिए, इफ एम टू वैल्यू ऑफ एम टू ग्रेटर देन इक्वल्स टू 75, अगर एम टू का वैल्यू 75 से बड़ा है देन इस केस में परफॉर्म क्या कराएंगे अगेन डी सी प्लस प्लस। इस टाइप से टोटल कंडीशन कितनी बार अप्लाई करेंगे 5 टाइम्स विद रिस्पेक्ट टू ईच मार्क्स, एम थ्री ग्रेटर देन इक्वल्स टू 75 अगेन डी सी प्लस प्लस, इफ एम फोर ग्रेटर देन इक्वल्स टू 75 अगेन डी सी प्लस प्लस। नेक्स्ट वन अगेन, इफ डी सी प्लस सॉरी इफ वैल्यू ऑफ एम फोर, इफ एम फाइव ग्रेटर देन इक्वल्स टू 75 देन अगेन डी सी प्लस प्लस, स्पेस कम है इसलिए मैं इसी लाइन में कंटिन्यू करूँ डी सी प्लस प्लस। इस टाइप से 5 पैरामीटर्स अवेलेबल, देन डिस्प्ले क्या कराएंगे एवरेज मार्क्स मिनिमम मैक्सिमम डी सी और एफ सी। फर्स्ट वन प्रिंट एफ, इफ कंडीशन ऑलरेडी फर्स्ट सेमी कॉलन से टर्मिनेट हो चुका है। फर्स्ट वन एवरेज, एवरेज मार्क्स परसेंट एफ स्लैश एन, देन एवरेज मार्क्स किस वेरिएबल में साइन किए थे ए बी जी, डिस्प्ले कराएंगे वैल्यू ऑफ ए बी जी। नेक्स्ट टाइम डिस्प्ले कराने प्रिंट एफ मिनिमम मार्क्स मिन मार्क्स परसेंट एफ स्लैश एन, अगेन डिस्प्ले कराएंगे वैल्यू ऑफ मिन वेरिएबल मीन। नेक्स्ट टाइम डिस्प्ले कराएंगे वैल्यू ऑफ मैक्स, इस टाइप से ऑल वेरिएबल्स के वैल्यू डिस्प्ले कराएंगे मैक्स अगेन परसेंट एफ स्लैश एन डिस्प्लेइंग वैल्यू ऑफ वेरिएबल मैक्स मीन्स मैक्सिमम वैल्यू एवरेज मिनिमम मैक्स। नेक्स्ट टाइम डिस्प्ले क्या कराना है नंबर ऑफ फेल्ड सब्जेक्ट, फेल्ड सब्जेक्ट को काउंट किस में कराया था वेरिएबल एफ सी में, इसलिए डिस्प्ले कराएंगे वैल्यू ऑफ वेरिएबल एफ सी, देन फेल्ड काउंट और फेल्ड सब्जेक्ट्स आर परसेंट एफ डिस्प्लेइंग वैल्यू ऑफ एफ सी, जस्ट इस केस में यूज कर लेना है स्लैश एन। सिमिलरली प्रिंट एफ डिस्टिंक्शन सब्जेक्ट्स, टोटल डिस्टिंक्शंस आर परसेंट एफ देन डी सी डिस्टिंक्शन काउंटर, इज द कंप्लीट प्रोग्राम रिस्पेक्ट टू कैलकुलेट।